situationship, casual dating and hookup culture. These are pretty much common in this generation, but what we lack in is safety. So hi everyone, I am Palak and welcome back to yet another episode of Health Keep Buzz. So today we are here at Nehru Park and we're going to spread awareness about AIDS and safe sex. पहली बात तो जितना हो सके उतना नहीं करना चाहिए. क्या? Sex. As a fact that people, yeah, they go for casual sex and all. So it is important to teach people about that how AIDS is, how things should be used, like how contraceptives should be used. It's not a shame. Sex is not a shame at all. There's no need to like socially exclude them. तो आप खाने से बीमार हो सकते हो, पीने से बीमार हो सकते हो, सेमली सेक्सुअल एक्टिविटी से भी आप अगर आप उसको हेल्दी वे में, हाइजीनिक वे में ना करो तो आप उससे बीमार और या डिजीज पकड़ सकते हो. इन कंक्लूजन वी गॉट टू नो दैट कि बहुत सारे लोग एड्स के बारे में बात नहीं करना चाहते. इन फैक्ट सेक्स इज सो कॉमन इन आर जनरेशन, स्टिल वो इसके बारे में बात करने में बिल्कुल भी कम्फर्टेबल नहीं है. So situationship, casual dating and hookup culture. These are pretty much common in this generation, but what we lack in is safety. So hi everyone, I am Palak and welcome back to yet another episode of Health Keep Baat. So today we are here at Nehru Park and we're going to spread awareness about AIDS and safe sex. So let's see and check if people know about it and how they are going to maintain their safety. So let's go and see. Hello sir, what's your name? Abdul Fazal. And how are you? I'm good, how are you? I'm good too. So sir, basically we're going to talk about AIDS today. Jaise ki aaj AIDS awareness day hai, so we're spreading awareness about it. So what do you know about AIDS? First of all, multiple people ke saath sex karne mein AIDS ki zyada tar sambhavna hi keh sakte hain, sambhavna hoti hai. To aur agar hum kisi ke saath sex kar rahe to ye dhyan rakhe ki unko koi matlab बीमारी ना हो या कुछ भी हो तो उस चीज़ों से बचना चाहिए और कॉन्डम ज़रूर यूज़ करना चाहिए. तो बेसिकली एक तो ये पॉइंट हो गया जो आपने बताया एंड द सेकंड पॉइंट इज नीडल्स. अगर हम किसी भी डॉक्टर के पास जाते हैं तो सेम नीडल से अगर किसी का भी ब्लड डोनेट वगैरह करे जो भी उससे भी हो जाता उससे भी हो जाता है. तो व्हाट डू यू थिंक बेसिकली कि सेक्स एजुकेशन कितना इंपॉर्टेंट है? सेक्स एजुकेशन इम्पॉर्टेंट उतना ही है जितना आप साइंस या कुछ हिस्ट्री पढ़ाते हो, कोई भी चीज़, कोई भी सब्जेक्ट हो, मैथ्स वैथ्स लेके कोई भी सब्जेक्ट हो, तो सेक्स एजुकेशन उतना ही ज़रूरी है लोगों के लिए. तो आपको क्या लगता है किस एज से हमारे स्कूल में पढ़ाना स्टार्ट कर देना चाहिए? मे बी 14-15 इट्स अ राइट एज टू गिव देम नॉलेज टू सेक्स एजुकेशन. सो दिस इज़ अ गुड एज. सो एज इन दिस जनरेशन, so in this generation we have like lot of people into casual dating and hookups and everything, so how often we should get our body checked? Pehli baat to jitna ho sake utna nahi karna chahiye. Kya? Sex. Theek hai, but agar aap kar rahe ho to safety bahut zaruri hai, ki safety use karna hi chahiye. Aur zaruri nahi ki condom aap use kar rahe ho to aapko AIDS nahi hoga, but hum kiss karte hain, फिज़िकल टच होते हैं, तो उन चीज़ों से भी ज़्यादा होती है, मतलब संभावना हो सकती है एड्स की. सो बेसिकली फिजिकल टच से नहीं होता, इट्स अबाउट लाइक आपकी सलाइवा वगैरह. हाँ, सलाइवा वगैरह, फ्लूइड अगर एक्सचेंज, फ्लूइड एक्सचेंज होता है, किस, वही बोला मैं, किस से ज़्यादातर होती है. तो वो चीज़ें जितना हो सके तो आपका पार्टनर नीट एंड क्लीन होना चाहिए, कि आपको उस चीज़ का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि नीट एंड क्लीन हो आपका पार्टनर. और अगर जैसे आपके सराउंडिंग में किसी को, If someone like किसी को हो जाए AIDS, so how will you tackle this situation? उसको कैसे acceptable, मतलब वो प्रूव करोगे कि एक वो कैसे acceptable फील करे आपके साथ? बिहेव लाइक अ नॉर्मल पीपल, उसके साथ नॉर्मल रहो. क्योंकि उसको AIDS से तो आपको ज़रूरी नहीं उसके छूने से या उसके साथ बैठने से या मतलब रहने से आपको AIDS हो जाए. उसको AIDS हो चुका है तो आप उसको नॉर्मल फील कराओ कि सब नॉर्मल है, चलो ठीक है, कोई बात नहीं है. आप उसको जितना हो सके उतना इंकरेज करो और डॉक्टर के पास आप, चाहे वो भूल जाए, आप इसको याद दिलाओ कि जाना है ना, ये सब करके. ठीक है, थैंक यू सो मच. हेलो मैम, व्हाट्स योर नेम? माय नेम इज ईशा. हाय ईशा, हाउ आर यू? आई एम गुड, हाउ आर यू? आई एम गुड टू. सो ईशा, बेसिकली फॉर टुडेज टॉपिक वी आर गोना टॉक अबाउट AIDS
So how old are you? I'm 20 years old. Okay, you're 20 years old. So basically school में हमें AIDS के बारे में बताया जाता है. ठीक है, तो आपके स्कूल में आपको क्या बताया था? About AIDS, that it is not a communicable disease. It can't be transferred. We are taught like it is a taboo, right? That AIDS, HIV, those things are like people feel it is communicable. If a person has AIDS, they think they just go away from it, but that is wrong. So we are taught about that AIDS is not communicable, and HIV also, it is by blood transfusion or sexual intercourse, like stuff like that. So we are told about. So as you know, so this whole generation is all about like casual dating and hookup culture and everything. So what do you think? How these things impact? Okay, education on AIDS, it's really very useful for youth, because now it is, our generation is like just go with the flow. They are not of old culture, so they just go randomly dating, finding anyone, and as a fact that people, yeah, they go for casual sex and all. So it is important to teach people about that, how AIDS is, how things should be used, like how contraceptives should be used. Mm-hmm. And if a blood transfusion is there, then like through blood and all, through like that, those ways only you can get AIDS, and not by touching someone. And if a person has AIDS, it's not like that you should not be their friend, or if it was your friend, you shouldn't go away from them just because they have AIDS. We should help them, we should comfort them, we should be with them, and we should like, if other people tell that AIDS is like this, then if we know, if we have any information, we should educate them. And it's very very helpful that any surveys like this, or any topics that are told by, that give information about, is very useful for us. So, as you said, like safe sex and contraceptives, you've said. Yeah. So, most of the people, you know, they don't know about safe sex. Because it's not been told in schools or normally, किसी को education नहीं दी जाती safe sex के बारे में, क्योंकि as like being in India, बात ही नहीं होती इस चीज़ के बारे में. So, what do you think कि हमें, how often we should educate people about safe sex? As we grow teen, like at least in our higher secondaries, it should be done. Mm-hmm. In our schools, colleges, they should tell about this, because in our Indian culture, at least our parents don't tell about this. They tell after marriage, or at that time you will come to know. So our Indian parents, our parents should be taught that children should be educated on these bases. And it's not a shame. Sex is not a shame at all. It should be taught, because anytime in a point in our life, we have to do it. So it is better to have education on it than to just go randomly do it. Because we teenagers, like at growing age, you don't know what feelings, emotions you have. So in colleges, higher secondaries, as we go like above 16 and all, it should be taught about AIDS and all. And our parents also, they also should be taught that children should be educated about stuff like these. And it is not a shame or something. So like, you know, AIDS can also be transmitted by the injections and everything. So what do you think we should check about the needles and everything, if doctor is using it, you know, correctly or not? Yeah, obviously, like for nurses and us, like doctors and all, it should be in medical field. All actually nurses and all are taught that it shouldn't be done, like use needles and all, it should be taught. So disposable syringes, we have all that, and it should be used correctly. If it's used for one person, it should be discarded in a proper manner. Okay, thank you so much. Hello sir, what's your name? Anuj, how are you? I'm fine. Okay, so today, as we all know, it's World AIDS Day, so we're going to talk about that. So what do you know about AIDS? AIDS is a sexually transmitted disease. Basically, those people who are suffering from this, there is a stigma about it. Taboo hota hai ki if he's suffering from HIV, AIDS or something, we have to stay away from them. And unko thoda sa differentiate kar dete hain society mein ki bhai inse to untouchable jaisi cheez hai. Yeah. To aapko kya lagta hai, karna chahiye? Well, jitna mujhe pata hai, scientifically iska koi as in proven nahi hai ki aap unko exclude kar denge. Wo normally society mein ghul mil sakte hain. Regarding jo personal hygiene ko agar hum exclude kar de ki haan, utni boundary hum bana ke rakhe कि आप हाइजीनिक वे में उनसे दूरी बनाओ, बट सोशली उनको एज इन कलेक्टिव कम्युनिटी में एक्सेप्टेब होना चाहिए. आई मीन आई थिंक कि उसका कोई मतलब ऑप्शन नहीं है कि आप उनको किसी पर्टिकुलर रीज़न से दूर करो, बट यह कि अगर हाँ आपको ये है कि हेल्थ इशू के बेसिस पे कुछ बाउंड्रीज पता होनी चाहिए कि क्या है. उसके अलावा आई थिंक कि देयर इज़ नो नीड टू लाइक सोशली एक्सक्लूड देम. एंड व्हाट डू थिंक लाइक needles वगैरह से भी ये फैलता है? इट्स नॉट ओनली अबाउट लाइक सेक्सुअल. इफ समवन यूजेस अ कॉमन नीडल, लाइक दो लोग या तीन लोग एक ही नीडल से यूज करें, तो इससे भी फैलने के चांस होते हैं इसके. जैसे बहुत सारे लोग ध्यान नहीं देते कि इफ द डॉक्टर इज यूजिंग द राइट नीडल और नॉट. बेसिकली अब
ऐसा आपको प्राइवेट हॉस्पिटल में कम दिया, बट जैसे कि सरकारी हॉस्पिटल या जनरल हॉस्पिटल जहाँ पे बहुत से पेशेंट्स होते हैं एंड स्टाफ इज़ अंडर ट्रेंड और समथिंग, लाइक ये गलती हो सकती है कि जैसे ब्लड टेस्ट हो गया या कोई दवाई ड्रिप हो रही है तो आप उसमें स्लाइट चांस कि सेम नीडल यूज़ हो जाए, तो या इसके लिए आपको लाइक प्रिकॉशंस होने चाहिए एंड बेटर सेफ्टी मेजर्स होने चाहिए। और जैसे सेक्सुअली एक्टिविटीज़ की वजह से भी होते हैं, और ये जनरेशन इट्स ऑल अबाउट कैजुअल एंड हुकअप कल्चर, सो व्हाट डू यू थिंक अबाउट दैट? आई थिंक अगेन द सेक्स एड, सेक्स एजुकेशन इज़ वेरी नेसेसरी कि हेल्दी प्रैक्टिस ऑफ सेक्स इज़ एक्सेप्टेबल। लाइक आप अनहेल्दी वे में कुछ भी करोगे तो आप खाने से बीमार हो सकते हो, पीने से बीमार हो सकते हो, सेमली सेक्सुअल एक्टिविटी से भी आप अगर आप उसको हेल्दी वे में हाइजीनिक वे में ना करो तो आप उससे बीमार और या डिजीज़ पकड़ सकते हो। तो या तो सेक्स एजुकेशन कितनी इंपॉर्टेंट है? आई थिंक वी आर 150 करोड़ पीपल राइट नाउ और समवेयर अराउंड दैट, सो बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड अगेन द मेजॉरिटी पॉपुलेशन इज़ यंग एंड अभी भी ऐसा कि पेरेंट्स बात नहीं कर सकते अपने बच्चों से, तो एटलीस्ट स्कूल एक ऐसा है कि जहाँ पे एक लेट्स से एडोलेसेंस एज 13-14 बेसिकली 6th-8th के बच्चे जो होते हैं ये उस एज में होते हैं जहाँ पे प्यूबर्टी हिट करती है, अपने बारे में जानते हैं। तो इफ फर्स्ट ऑफ ऑल पेरेंट्स शुड बी अवेयर कि उनको अपने बच्चों से इस एज में बात करनी चाहिए। सेकेंडली स्कूल शुड बी फॉर्म लाइक दे शुड बी प्रॉपर करिकुलम अबाउट इट कि हाँ एक लोग मतलब टीचर्स हो, इसकी टीचर्स हों स्पेशली, ये नहीं कि सिर्फ बायोलॉजी का टीचर है तो वही पढ़ा देगा, या प्रॉपर इसका करिकुलम होना चाहिए कि स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाए इसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रैक्टिकली लाइक विद द मॉडल्स एंड ऑल, की किताब में एक फ़ोटो कितना पढ़ा जाए, लाइक 8th क्लास के सेंटर में हमने भी देखी बट एज इन प्रॉपर मॉडल उसका हो। तो या देर शुड बी सम वर्क अबाउट दिस थिंग एजुकेशन। व्हाट डू यू थिंक कि जैसे किसी को भी हो जाता है एज लाइक आपके नोन में, सो हाउ विल यू शो यू नो नॉट एम्पैथी बट हाउ विल यू मेक देम फील इंक्लूडेड? वेल पहली चीज़ तो ये कि उनसे कुछ अलग बिहेव ना करो, लाइक बिफोर आई नो कि उनको हुआ था वर्सेस आफ्टर उनको जब हुआ था आई शुड लाइक हर किसी को उनके साथ सिमिलर बिहेव करना चाहिए, लाइक इट्स नॉर्मल थिंग अगेन विद द हाइजीनिक पार्ट की बाउंड्रीज हों। बट आई डोंट थिंक तो कि ये कोई ऐसी चीज़ है कि मेरे को उसको देखने से छूने से हो जाएगी, सो आई डोंट थिंक तो कि ऐसी कोई चीज़ है कि आपको उनको अलग ट्रीटमेंट देना हो। नॉर्मल ट्रीटमेंट होना चाहिए लोगों का कि हाँ इट्स ओके ही सफरिंग फ्रॉम दैट थिंग दैट्स इट, लाइक इसका थोड़ा नॉर्मलाइजेशन होना चाहिए कि बीमारी है बट ऐसा नहीं कि कोई लाइक बहुत बड़ी चीज़ है। जैसे कोविड था तो एवरीबॉडी बस डिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर, हर किसी को एक पैनोरामा था कि भाई इससे लोग मर भी सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं कि दिस इज नॉट दैट डेविएशन कि भाई इससे लोग मर भी सकते हैं एंड दिस कुछ भी नहीं होता। तो एक क्लियर बाउंड्री होनी चाहिए कि भाई देखो इट्स ओके इनको है बट दिस नथिंग टू वरी अबाउट, मुझको कोई वरी नहीं होना चाहिए कि इनको है, उनका ट्रीटमेंट हो, अवेयरनेस हो, बट अदर देन दैट देयर शुडंट बी लाइक स्टिग्मा टुवर्ड्स इट, जैसे कि अभी है। तो जैसे कि इस जनरेशन में मोस्ट ऑफ द पीपल आर सेक्सुअली एक्टिव, तो आपको क्या लगता है कि हाउ ऑफन वी शुड यू नो गेट आर एचआईवी टेस्ट वगैरह सब कुछ कैसे चेक वगैरह करवाने चाहिए? इफ हैव टू गिव अ ड्यूरेशन आई थिंक एवरी 6 months इज अ गुड, लाइक एवरी 6 months वी शुड एक्चुअली गेट आर्सेल्फ चेक्ड एज इन ब्लड वर्क एंड इंक्लूडिंग दिस। तो एक प्रोसेस होगी हम लाइक ईयरली या हाफ ईयरली अपने आप को पूरा चेकअप कराए, लाइक लिविंग इन दिल्ली आपको अपने लंग्स की क्या हालत है वो चेक करानी चाहिए, हमारा हार्ट ये बंदा कि अब तो मेरी उम्र हमारी उम्र के भी लोगों को हार्ट अटैक्स की प्रॉब्लम है, तो गेटिंग आर्सेल्फ चेक एवरी 6 months इज आई थिंक अप्रोप्रिएट। थैंक यू सो मच। सो इन कंक्लूजन वी गॉट टू नो दैट कि बहुत सारे लोग एड्स के बारे में बात नहीं करना चाहते, इन फैक्ट सेक्स इज सो कॉमन इन आर जनरेशन, स्टिल वो इसके बारे में बात करने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। सो ऑन दिस वर्ल्ड एड्स डे वी गॉट सम टिप्स फॉर यू गाइज। फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर सेफ्टी, यूज कॉन्ट्रासेप्टिव्स, अपने हेल्थ चेकअप्स हर 6 months में करवाते रहिए, बी हेल्दी, ईट गुड, और अगर आपके किसी फैमिली में या किसी सराउंडिंग में किसी को एड्स है सो प्लीज़ बी नाइस टू देम, और उनको जितना आप एक्सेप्टेबल फील करवा सकते हैं उतना करवाइए। थैंक यू, हैव अ गुड डे, वी विल सी यू इन नेक्स्ट एपिसोड ऑफ हेल्थ की बात।